लड़कियों के पीछे जाओगे ना तो ऐसे ही पिटोगे तुम। जाओ और लड़कियों के पीछे। एक गोरी को आफत हो रही है ना बहुत, और शुगर को भी। जाओ डॉलर, तू भी है ना बीच में। जाओ लड़कियों के पीछे जाओ, फिर पिटोगे। मार खा के आना, फिर कट पिट के आना है ना। फिर मुझे डॉक्टर के पास भागना पड़ेगा। क्यों परेशान कर रहे हैं जान को। मैं उसको छोड़ के आऊंगी, देखियो स्टेलाइज के लिए, देखना। थप्पड़ मारूंगी मैं जान को परेशान किया तो। और ये काली को भी परेशान करते हैं, सब कल्लू को परेशान करते हैं। ना करो भाई, ना करो, नो भाई ना। कल्लू सब परेशान करते हैं। और चलो आओ बैठ के बातें करेंगे। आ जाओ कल्लू, आ जाओ। इसे देख, फरी को कितनी आफत आ रही है। भैया गेट खोल दो, उसको अंदर तो आने दो। चलो शुगर, शुगर चलो, शुगर अंदर चलो, आउट। चलो अंदर, चलो चलो चलो, वो बुला रहे हैं भैया। चलो चलो अंदर, आउट। चलो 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 अंदर, चलो चलो जल्दी, चलो चलो आउट। चलो चलो जल्दी अंदर, चलो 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 जल्दी जल्दी। कुछ नहीं कहेंगे, कुछ नहीं कहेंगे, मैं खड़ी हूं ना। चल, कुछ नहीं कहेंगे, डरना नहीं है, डरना नहीं है बेटा, कुछ नहीं कह रहे। चलो चलो, गेट बंद कर लो भैया, नहीं तो फिर वो बाहर आ जाएगा। चलो आओ कली, आओ फरी। क्या हुआ है, क्या हुआ, क्यों गुस्सा आ रहा है, क्यों गुस्सा आ रहा है, गुस्सा क्यों आ रहा है। गुस्सा नहीं करते बेटे, गुस्सा नहीं करते। भूखी लगी है, मैं और खाना लाऊंगी कल, ठीक है, और लेके आऊंगी खाना, ठीक है। अब तुम अपना ध्यान रखना, मैं अब जा रही हूँ, ठीक है। हाँ, क्या हुआ, क्या हो गया, क्यों परेशान हो रहे हो। सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, परेशान नहीं होना। ये देख काली को कितना प्यार आ रहा है। काली तो मेरे से बातें करती है ना। काली कौन परेशान करता है काली को, मैक्स करता है ना, मनी भी करता है। मैं टिश्यू लेके आऊंगी, फेस साफ करूंगी तुम्हारा। देखो आंखें भी कितनी गंदी हो रही हैं, आंखें भी गंदी हो रही हैं। क्या हो गया आंख में। हाँ फरू, क्या हो गया, क्या हो गया, किसने मारा, मेरे को बता किसने मारा। मैं अभी उसकी पिट्टी करूंगी। किसने मारा, किसने मारा है। मनु, ओ ये देखिए जरा कैसे प्यार से बैठ गई है काली। ओ मेरा बेटा, कोई कुछ नहीं कहेगा काली, कोई कुछ नहीं कहेगा ना। चलो चलें, चलो आओ बातें करेंगे, आ जाओ बातें करेंगे, चलो।